नमस्कार, मेरा नाम विवेक कुमार लुहारिया है और मोहब्बत के ऊपर एक कविता जो मैंने लिखी है वो आप लोगों को सुनाना चाहता हूँ। सुनिएगा। याद तो आज भी आती है तेरी, पर अब मोहब्बत नहीं है। याद तो आज भी आती है तेरी, पर अब मोहब्बत नहीं है। है तू बहुत दूर मुझसे, अब मेरी अमानत नहीं है। याद तो आज भी आती है तेरी, पर अब मोहब्बत नहीं है। पहले था पागल मैं तेरे पीछे, अब तेरी जरूरत नहीं है। याद तो आज भी आती है तेरी, पर अब मोहब्बत नहीं है। पहले था एक जुनू एक पागलपन, अब कोई उत्साह शरारत नहीं है। याद तो आज भी आती है तेरी, पर अब मोहब्बत नहीं है। है तू बहुत दूर मुझसे, अब मेरी अमानत नहीं है। थी मिन्नते थी प्रार्थनाएं बहुत सारी, अब कोई दुआ इबादत नहीं है। याद तो आज भी आती है तेरी, पर अब मोहब्बत नहीं है। हाँ, याद तो आज भी आती है तेरी, पर अब मोहब्बत नहीं है। थैंक यू। I have penned down student side of story when they leave their natives for further studies. So here it goes. I hope you all like it. मेरी कलम मेरी आवाज। बहुत सोचा क्या लिखूं, कुछ पढ़ा हुआ या कुछ अपना लिखूं। यही सोच कलम है उठाई, थोड़ी हिम्मत भी जुटाई और लिखने चली मैं और मेरी तन्हाई। तन्हाई इस शहर में ढूंढती थी नजर जिनको, बचपन से साथ उनका कभी ना दूर किया हमको। जाने कैसी घड़ी आई, सबने कहा वक्त है लेने का विदाई, क्योंकि करनी थी मुझे आगे की पढ़ाई। चल पड़ी अपनी राह पर, जहां से जाना था एक मुकाम पर, कि बस जिन आंखों से ली थी जुदाई, उन्हीं को गर्व से ऊपर उठाना था, बढ़ते ही जले जाना था। सोचती हूँ कि क्यों किसी को पड़ता है दूर जाना, अपने ही तो दिखाते हैं सपने, पूरा करने तो निकल जाते हैं हम, फिर किसी लॉन्ग वीकेंड पर ही होता है हमारा मिल पाना। इतने वर्ष बीत गए फिर भी अपना सा नहीं लगता यहाँ, कुछ तो बात है कि दिल आज भी रहता है वहाँ, माता पिता है जहाँ। जिंदगी कट तो रही है यहाँ, पर उन्हीं बीते हुए पलों के सहारे जो बिताए थे वहाँ। थैंक यू। हेलो दोस्तों, आप सभी को सीएडी की हार्दिक शुभकामनाएं। मैं हूँ सीए प्रज्ञा। आज आपके सामने कुछ पंक्तियाँ प्रस्तुत करने जा रही हूँ जिसका सीधा संबंध उस रात से है जिस दिन मुझे अपने सीए रिजल्ट में फेलियर का सामना करना पड़ा था। तो सुनिएगा। देखा था जो सपना कभी, वो टूटा नजर आ रहा था। थम चुकी थी, थक चुकी थी, विश्वास मेरा अब लड़खड़ा रहा था। ना होगा वो कभी पूरा, डर ये अंदर खाए जा रहा था। था कुछ भी नहीं, सिर्फ वो एक वहम जो मुझे गिराए जा रहा था। निकले थे जो साथी आगे, मन मेरा उनसे घबराए जा रहा था। थी गलतियाँ मेरी खूब, वक्त मुझे ये बताए जा रहा था। टूट चुकी थी, बिखर चुकी थी, आखिर हो क्या रहा ये मुझे नहीं समझ आ रहा था। फिर हुई एक नई सुबह, देखा चेहरा माँ पापा का, खुशियाँ मेरी वो चाह रहा था। गम की थी वजह, फिर भी चेहरा उनका खिलखिला रहा था। समझ चुकी थी मैं उसकी वजह, आखिर खून जो उनका रो रहा था। था आभास उस दिन, ये है असली रिश्ते, बेगानों का डर तो यूं ही खाए जा रहा था। आज जागी हूँ
उठी हूँ उसी मेहनत से, मिलेगी मंजिल मुझे विश्वास मेरा ये बता रहा था। कम नहीं हूँ किसी से, कम नहीं हूँ किसी से, आत्मविश्वास मेरा फिर चमक रहा था। हाँ हाँ मिलेगी मंजिल मुझे, हाँ मिलेगी मंजिल मुझे, कदम मेरा ये बता रहा था, कदम मेरा ये बता रहा था। थैंक यू सो मच। एंड आशा करती हूँ कि मेरी ये पंक्तियाँ आपकी सफलता में मार्गदर्शन का स्रोत बने और आप असफलताओं से घबराए नहीं और अपने CA डिग्री को प्राप्त करने में जी जान लगा दे। क्योंकि किसी ने सही कहा है कि जब हौसला हो ऊंची उड़ान का, कि जब हौसला हो ऊंची उड़ान का तो देखना फिजूल है कद आसमान का। थैंक यू सो मच एंड वंस अगेन हैप्पी CA डे टू ऑल। थैंक यू। तू चल फिर कोशिश कर, तू चल फिर कोशिश कर, मुसीबतों से हार कर, मुसीबतों से हार कर, अपने सपनों को दफना कर, तुझे लगता है कि तू सही है, ये जुल्म खुद के साथ मत कर। तू चल फिर कोशिश कर, तू चल फिर कोशिश कर, खुद को कमजोर समझ कर, खुद को कमजोर समझ कर, काश की आस में रह कर, तुझे लगता है कि सब सही है, ये जुल्म खुद के साथ मत कर। तो चल फिर कोशिश कर, तू चल फिर कोशिश कर, सफलता की प्यास रख कर, सफलता की प्यास रख कर, कामयाबी की चाह रख कर, कामयाबी की चाह रख कर, उद्घोष नए इतिहास का कर। तू चल फिर कोशिश कर, तू चल फिर कोशिश कर। जैसे सुबह रात के बिना होती नहीं रोशनी उस चांद के बिना, तो क्यों चाहते हो तुम मिले खुशी तुम्हें उस प्यारे से गम के बिना। माना कि चाहते ही थोड़ी सी तुम्हारी ज्यादा, माना कि हकदार हो तुम उन चाहतों से भी ज्यादा, पर चलना सीखता नहीं जैसे बच्चा गिरे बिना, पिलाती नहीं माँ दूध उसे उसके रोए बिना। तो क्यों चाहते हो तुम पूरी हो तुम्हारी चाहते कुछ संघर्ष किए बिना। माना कि संघर्ष भरी है तुम्हारी कहानी, माना कि गमों से है दोस्ती तुम्हारी पुरानी, पर वक्त का पहिया जैसे घुमाया नहीं जा सकता, भगवान की लीला को जैसे समझा नहीं जा सकता, तो क्यों चाहते हो जिंदगी तुम जीना उन अनोखी लीलाओं के बिना। थैंक यू। हैप्पी CA डे टू ऑल। मेरी कविता का शीर्षक है नारी को अधिकार। नन्ही बेटी को जीवन का वर दो, नन्ही बेटी को जीवन का वर दो, जीवन का वर दो। हुआ बेटा तो ढोल बजाया, हुई बेटी तो मातम छाया। हुआ बेटा तो ढोल बजाया, हुई बेटी तो मातम छाया। ऐसा क्यों करते हैं हम, क्यों बेटी को दर्द हमने इतना दिया है, प्रभु के उपकार को क्यों ठुकरा दिया है, क्यों दो घरों की रोशनी को सिसका दिया है, बेशर्मी से बेटी का सौदा किया है। नन्ही बेटी को जीवन का वर दो, नन्ही बेटी को जीवन का वर दो, जगत जननी है वो, प्रेम की शक्ति है वो, शीतल छाया है वो, परिवार की आत्मा है वो, ममता की प्यारी गोद किसे याद नहीं, आंखों का छलकता सागर किसे याद नहीं, बेटी का लाड और पत्नी का स्नेह, माँ का आशीर्वाद किसे याद नहीं। ओम। नन्ही बेटी को जीवन का वर दो, नन्ही बेटी को जीवन का वर दो,
शिक्षा का सौभाग इसे दो, बराबर के अधिकार इसे दो, शिक्षा का सौभाग इसे दो, बराबर के अधिकार इसे दो, जीवन में सम्मान इसे दो। आखिर बेटी है किससे कम, गांव की सरपंच रही, कामयाब राष्ट्रपति प्रधानमंत्री रही, एस्ट्रोनॉट डॉक्टर प्रोफेसर बनी, उद्योगपति पायलट इंजीनियर, विज्ञान में भक्ति में साहित्य और कला में शोहरत है हासिल उसे हर क्षेत्र में। फिर घर घर ढोल बजेंगे बेटी और बेटा, हमारी खुशी बनेंगे, हमारी खुशी बनेंगे, नन्ही बेटी को जीवन का वर दो, नन्ही बेटी को जीवन का वर दो। हेलो एवरीवन, मेरा नाम सुरभि राठी है। आज मैं आप सब लोगों को CADE की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं देती हूँ। आज मैं आप सब लोगों के सामने एक पोयम प्रेजेंट करने जा रही हूँ जिसका टाइटल है कर खुद पर यकीन। तू कर खुद पर यकीन, ना खुद को हताश कर। तू खुद पर कर यकीन, ना खुद को हताश कर, करेगा कोई मदद तेरी ना इसकी तू आस कर। तू खुद पर कर यकीन, ना खुद को हताश कर। इस समय को तू ना व्यर्थ कर, खुद को तू ना असमर्थ कर। ना रुक कभी किसी मोड़ पर, ना रुक कभी किसी मोड़ पर, ना सोच के अतीत खुद को कमजोर कर। तू खुद पर कर यकीन, ना खुद को हताश कर। ना डर इन राहों के पहाड़ से, बन माजी तू इस पर प्रहार कर। देख के रास्ता ये तेरे आगे झुक आएंगे, तो बस मांझी जैसा प्रयास कर। तू खुद पर कर यकीन, ना खुद को हताश कर। जो हाथ में है किताब तेरे और दिल में पढ़ाई का जुनून है, तो दिखा दे इस दुनिया को हर मंजिल फतेह कर। तू खुद पर कर यकीन, ना खुद को हताश कर। तू खुद पर कर यकीन, ना खुद को हताश कर। ना करेगा तेरी कोई मदद ना करेगा। नमस्कार साथी, मैं अशोक बोहरा और ये रचना मैंने मेरी माँ की याद में लिखी और मैं समर्पित करना चाहता हूँ ये हर एक माँ को। आशा करता हूँ आप इससे रिलेट कर पाएंगे। सुनिए। वो संत थी, अल्प में अनंत थी, तेज थी वो मंद थी, दुखों का सारा अंत थी, मेरे घर का वो आनंद थी, खुशी का वो स्रोत थी, जीवन से ओतप्रोत थी, नैनों की वो ज्योति थी, खामोशियों पे चोट थी, वो भक्ति में महान थी, वो सर्वशक्तिमान थी, जीवन का सारा सार थी, कुटुंब का आधार थी, माँ शक्ति का स्वरूप थी, लक्ष्मी का वो रूप थी, प्रचंड थी वो वेग में, ऊर्जा से भरपूर थी, वो सूर्य का प्रकाश थी, सावन की वो फुहार थी, गंगा सी वो गहरी जिस पे जा निसार थी, दिलों पे उसकी छाप थी, वो ढोलकों की थाप थी, झांसी की वो रानी थी, वो शौर्य में प्रताप थी, झांसी की वो रानी थी, वो शौर्य में प्रताप थी, वो सब की आन बान थी, वो सब का अभिमान थी, जीवन का सारा स्वाद थी, वो चुप्पी में संवाद थी, गुणों की वो खान थी, वेदों का वो बखान थी, न्याय की वो मूर्ति जो पापियों पे घूर थी, इंद्र का वो वज्र थी, बिजली की गरज थी, आसमां से शांत थी, वो बरगदों की छांव थी, आराम थी, सुगंध थी, प्रेम थी, वो प्रिय थी, ममता से भरी थी वो, दर्द से लड़ी थी वो, कभी भी ना डरी थी वो, जीत के गई थी वो, जीत के गई थी वो, जीत के गई थी वो, वो भक्त थी, सशक्त थी, दोषियों पे सख्त थी, वीणा की जैसे तान थी, अर्जुन का जैसे प्राण, अर्जुन का जैसे बाण थी, बेटों की वो प्राण थी, वो खुद में स्वाभिमान थी, धरती सी वसुंधरा, आकाश से महान थी, नेतृत्व में कमाल थी,
वो सबसे बेमिसाल थी, पराग सी खिली थी वो, स्वर्ग में चली गई जो स्वर्ग से महान थी, जो स्वर्ग से महान थी, जो स्वर्ग से महान थी। धन्यवाद।